हाय गाइस, गुड इवनिंग। आप लोग देख रहे हैं एलजी का वॉशिंग मशीन है, जिसमें कपड़े की धुलाई हो रही है। तो फ्रेंड्स, जो भी लोग एलजी का वॉशिंग मशीन लेना चाहते हैं 7 kg वेट में, तो फ्रेंड्स मैं आपको इसका रिव्यू देना चाहता हूँ। एलजी की जी वॉशिंग मशीन का जो काम करने का कॉन्सेप्ट है, काम कैसे कर फ्रेंड्स, ये एलजी का 7 kg का ये